मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलते रहें। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नीलमकर। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाएंगे जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप इसको बनाकर बच्चों को बहुत ज़्यादा खुश कर सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे बर्ड ब्रेड। तो उसके लिए हमने लिया हुआ है यहाँ पर 1.5 कप हमने मैदा लिया हुआ है जिसको हमने छान के रखा हुआ है। 4 टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है, इसकी जगह आप बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून चीनी ली हुई है। हाफ टी स्पून नमक लिया हुआ है। 1 टीस्पून इंस्टेंट राइस लिया हुआ है। 1/4 कप मिल्क पाउडर लिया हुआ है। यहाँ पर हमने 1.5 कप हल्का सा वार्म वाटर लिया हुआ है। रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम इसको यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको मैदा में एक होल कर लेंगे। तो सभी चीज़ों को हमने मैदा में अच्छे से मिक्स कर लिया है। सभी चीज़ें मैदा में बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। इस तरीके से हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे 1/4 कप। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा हमारी ब्रेड में। अगर आप मिल्क पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगह हल्का सा वार्म वाटर भी यूज़ कर सकते हैं या मिल्क यूज़ कर सकते हैं। मिल्क पाउडर की जगह आप मिल्क यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास मिल्क पाउडर अवेलेबल नहीं है तो। हल्का सा गुनगुना पानी लिया हुआ है, इससे हम इसका एक डो तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी यूज़ करते जाएंगे और इसका डो तैयार कर लेंगे। डो हमें बहुत ज़्यादा लूज नहीं रखना है। तो डो हमारा तैयार हो चुका है। इतने डो को तैयार करने में हमारा हाफ कप से थोड़ा सा पानी लगा है और बाकी सब बच गया है। तो हल्का सा ऑयल लगाकर इसको डो को हम हल्का सा नीट कर लेंगे। ऑयल लगाएंगे थोड़ा सा, इसके ऊपर भी इस तरीके से ऑयल लगा देंगे और इसको कवर कर देंगे। तो डो को हम एक किचन टॉवल से इस तरीके से कवर कर देंगे और इसके ऊपर एक प्लेट रख देंगे जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इसको हम 2 घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे क्योंकि हम इस डो को समर में बना रहे हैं तो इसको एक्टिव होने में 2 घंटे लगेंगे। और अगर आप इसको विंटर में बना रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग सकता है। तो इसको 2 घंटे के लिए हम रेस्ट पे छोड़ देंगे। डो को हमारे रेस्ट पे रखे हुए 2 घंटे हो चुके हैं। एक बार इसको चेक कर लेंगे। डो हमारा अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी डबल साइज़ का हो गया है ये, और ये अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। तो इसको हम इस तरीके से हम इसे इसमें निकाल लेंगे चॉपिंग बोर्ड पे। थोड़ा सा सूखा मैदा डस्ट करेंगे। तो इसको हल्का सा इस तरीके से स्ट्रेच करते हुए हम इसे सॉफ्ट कर लेंगे। इस तरीके से हमें यहाँ से इसे हथेली से बढ़ाना है। डो को हमें अच्छे से सॉफ्ट करना है। इस तरीके से इसे स्ट्रेच करेंगे, फोल्ड करेंगे।
4 मिनट के लिए हम इसी तरीके से स्ट्रेच करते रहेंगे। तो इसको मैंने अच्छे से नीट कर लिया है। अब हम इसका एक रोल तैयार करेंगे। इस तरीके से इसको बढ़ाते जाएंगे। एक लंबा सा इसका रोल तैयार कर लेंगे। तो हमने इसको बढ़ाते हुए इसका रोल तैयार कर लिया है। हम इसे कट कर लेंगे। तो इसे कट कर लेंगे। इनको हम साइड में रख देंगे और इनको इस तरीके से रोल बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसका इतना बड़ा रोल तैयार कर लिया है। इस तरीके से अब हम इसको उठाएंगे और जिस तरीके से नोट लगाते हैं इसको इसके अंदर से इस तरीके से निकाल लेंगे हम इसको। तो यहाँ पर इसको हम हल्का सा इसकी शेप दे देंगे अच्छे से किसी इसकी। आप चाहे तो इसको इस तरीके से हल्का सा पंच करते हुए हल्का सा इसको प्रेस करते हुए इस तरीके से चोंच तैयार कर लेंगे और इसको हल्का सा कट लगा कर भी इसकी शेप बना सकते हैं। पूंछ को इसकी हल्का सा प्रेस करेंगे इस तरीके से। आप इस तरीके से भी इसको फोक से तैयार कर सकते हो डिजाइन इस पे। और मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं आप इस तरीके से कट लगाते हुए बहुत ही सुंदर लगेंगे इस तरीके से ये। कुछ मैंने यहाँ पर काली मिर्च ली हुई जिसमें से छोटी छोटी मैं निकाल लूँगी इसकी आइस बनाने के लिए। आप चाहे तो इसमें सरसों के दाने का यूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको इस तरीके से इंसर्ट कर देंगे। हल्का सा प्रेस करेंगे जिससे कि इसमें अच्छे से सेट हो जाए। तो एक हमारी बर्ड बनकर तैयार हो चुकी है। ये बहुत ही सुंदर लग रही है, बहुत ही क्यूट सी है। तो इसको हम बेकिंग ट्रे में रख लेंगे। सेकंड भी हम इसी तरीके से बना लेंगे, डो लेंगे और उसको रोल कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने सेकंड रोल भी तैयार कर लिया है, तो भी बढ़ा लिया है हमने। इस तरीके से उठाएंगे और इसको इस तरीके से नोट की तरह बीच में से निकाल लेंगे। तो इसको भी हम इस तरीके से कट कर लेंगे। हल्का से इसको ऊपर उठाएंगे। एक काली मिर्च लगा देंगे साइड और एक इस साइड। दोनों को इस तरीके से हल्का सा प्रेस करते हुए सेट कर देंगे। बहुत ही सुंदर बनकर तैयार हुई बर्ड हमारे। तो बाकी बच्चे को भी इसी तरीके से हम तैयार कर लेंगे।
यहाँ पर हमने सभी ब्रेड को बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है देखने में भी। तो माइक्रोवेव को 180 डिग्री पे हम प्रीहीट होने के लिए छोड़ देंगे। तो इतना इनको हम कवर करके रख देंगे। शेप इनकी हमारी ख़राब नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से हल्का सा इनको ऊपर की साइड कवर करते हुए रख देंगे। तो माइक्रोवेव को प्रीहीट होने देते हैं। माइक्रोवेव को हमने प्रीहीट होने के लिए छोड़ दिया है। इनको हमने यहाँ पर मेल्टेड बटर लिया हुआ है, इनको फ्रीज कर लेंगे जिससे कि बहुत ही प्यारा कलर आएगा इनका। आप चाहें तो इन पर दूध से भी कोटिंग कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही प्यारा कलर आएगा। तो सभी को अच्छे से बटर की कोटिंग कर देंगे इसमें। बेकिंग ट्रे को हमने पहले से ही बटर से ग्रीस किया हुआ था जिससे कि हमारी ब्रेड प्लेट में ना चिपके। सभी ब्रेड को हमने बटर की कोटिंग कर दी है। इनको हमने अच्छे से ग्रीस कर दिया है। तो बहुत ही प्यारा कलर आएगा इनका। माइक्रोवेव हमारा प्री हीट हो चुका है। तो अब हम इसमें एक जाली स्टैंड रखेंगे। बेकिंग ट्रे रखेंगे जिसमें हमने ब्रेड को सेट किया हुआ है। अब हम इसमें 20 मिनट का टाइम सेट कर देंगे और इसको 20 मिनट के लिए बेक होने देंगे। एक बार हम इसको बीच में चेक कर लेंगे। तो हम इसे स्टार्ट कर देंगे। तो ब्रेड पे हमारी बहुत ही प्यारा कलर आ चुका है। 20 मिनट हो चुकी है, हमने इनको माइक्रोवेव से बाहर निकाल लिया। अब हम इन पे बटर की कोटिंग करेंगे। बहुत ही प्यारा कलर आया इनका। बटर की कोटिंग करने से ये एकदम सॉफ्ट बनेंगी और इन पर शाइनिंग भी आएगी। तो इसी तरीके से चारों तरफ इन पे बटर लगा देंगे हम। बहुत ही अच्छे से बेक हो चुकी हैं। तो सब पर हमने बटर इस तरीके से स्प्रेड कर दिया है। अब इसको हम एक टॉवल से, किचन टॉवल से इसको ढक देंगे और इसको इस तरीके से छोड़ देंगे 5 से 10 मिनट के लिए, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। 15 से 20 मिनट हो चुकी है ब्रेड को रखे हुए। तो बाद इसको देख लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से एकदम सॉफ्ट बन चुकी है और काफ़ी फूलकर गोलू गोलू हो चुकी है। बहुत ही अच्छे से, बहुत ही मोटी हो चुकी है फूलकर। अब देख सकते हैं आप, बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट। अच्छे से बेक हो चुकी है यहाँ चारों तरफ से। बहुत ही प्यारा कलर आया इनका। तो ब्रेड बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। इस तरीके से आप मेरी रेसिपी को जरूर ट्राई करें। और ये बहुत ही अच्छे से इस तरीके से देख सकते हैं आप, बहुत ही अच्छे से बेक हो चुकी है अंदर तक। और ब्रेड बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और मेरी रेसिपी से जुड़ा कोई भी सवाल है तो फिर मैं कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू।